देखते ही देखते फिर एक साल गुजर गया। कुछ नई बातें, नए सबक, नए तजर्बे दे गया। कुछ पुराने लोगों ने साथ छोड़ दिया इस साल, कुछ नए लोगों ने हाथ थाम लिया। कैसे कहते हैं कि बस गुजर गया, जाते जाते भी ये साल बहुत कुछ सिखा कर चला गया।